हेलो दोस्तों, आप लोग का स्वागत है ब्लॉग में। तो दोस्तों हमारे यहाँ पानी बरसा था 3:30 बजे से लेकर 7 बजे तक। चलिए यहाँ का आप लोग को मौसम दिखाते हैं। आइए दोस्तों, तो ये चेक करिए दोस्तों, यहाँ का मौसम बहुत ही ख़राब हो गया है दोस्तों। हम लोग को आने जाने में तकलीफ हो रही है। और वहाँ पर चेक करिए दोस्तों, पानी भर गया है वहाँ पर गड्ढे में। वो देखिए दोस्तों, वहाँ पर बारिश में पानी भर गया है। हम लोग को आने में बहुत दिक्कत हो रहा है दोस्तों। और दोस्तों, आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक करिए, हमारे चैनल सब्सक्राइब करिए।